असम के कार्बी आंगलोंग में लगातार दूसरे दिन भी हिंसा। पुलिस से दागे आंसू गैस के गोले। हिंसा में 2 लोगों की मौत। कई इलाकों में इंटरनेट सेवाएं बंद। चराई भूमि विवाद को लेकर भड़की थी हिंसा। इलाके में भारी पुलिस फोर्स की तैनाती। कफ सिरप के सौदागरों के खिलाफ सरकार का सख्त एक्शन। मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल के 3 साथियों के खिलाफ लुकआउट नोटिस। शुभम पर 25,000 से बढ़ाकर 50,000 रुपए हुआ इनाम। उत्तर प्रदेश में खत्म होगी मदरसों को मिली असीमित ताकत। अखिलेश सरकार के वक्त लाए गए विवादित बिल को योगी सरकार ने लिया वापस। अब मौलवियों और कर्मचारियों के खिलाफ हो सकेगी सीधे एफआईआर। वाराणसी में घुसपैठियों के खिलाफ योगी सरकार का बड़ा एक्शन। बांग्लादेशी रोहिंग्या के खिलाफ चलाया जा रहा ऑपरेशन टॉर्च। 100 से ज्यादा लोगों के रिकॉर्ड्स खंगाले। वेरिफिकेशन के लिए भेजे सभी दस्तावेज। महाराष्ट्र की सियासत में बड़ा उलटफेर। साथ आए उद्धव और राज ठाकरे साथ मिलकर लड़ेंगे बीएमसी के चुनाव को। आज होगा गठबंधन का औपचारिक ऐलान। 15 जनवरी को होगा बीएमसी के लिए मतदान। बांग्लादेश में लिंचिंग का शिकार हुए दीपू के परिवार की गुहार। जी न्यूज से बोल रहे दीपू के पिता। बेटे के हत्यारों को दी जाए फांसी की सजा। परिवार बोला बांग्लादेश में रहने में डर लगता। भगोड़े आतंकी गुलाम नबी शाह के खिलाफ एनआईए कोर्ट की सख्त कार्रवाई। पुलिस ने कुर्क की चल संपत्ति। यूएपीए एक्ट के तहत कोर्ट ने घोषित किया भगोड़ा। अमेरिका में छिपा भारत का वांटेड गुलाम नबी शाह। सुबह 8:54 पर इसरो रचेगा नया इतिहास। भारत का बाहुबली रॉकेट अमेरिकी सैटेलाइट ब्लूबर्ड 6 को लेकर जाएगा अंतरिक्ष। 6000 किलोमीटर से ज्यादा वजनी है सैटेलाइट ब्लूबर्ड। भारत से लेकर रूस तक बर्फबारी ने लगाया ब्रेक। आर्कटिक में फंसे जहाजों को निकालने के लिए आइस ब्रेकर ने तोड़ी बर्फ। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग और शोपियां में भारी बर्फबारी से मिले खिले सैलानियों के चेहरे। अयोध्या पहुंची 200 करोड़ रुपए की लागत से बनी रामलला की भव्य प्रतिमा। सोने की मूर्ति पर लगे हैं हीरे, पन्ने और माणिक्य। गुमनाम भक्त ने दिया है मंदिर को दान। 10 फीट ऊंची और 8 फीट चौड़ी है भव्य प्रतिमा।